नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में दोस्तों स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेकर आया हूँ जो कुफारेस्ट एलएस जूनियर के बारे में। इसके जो पूरा जानकारी दूंगा, इसका लेने का तरीके, इसका साइड इफ़ेक्ट्स और इसे लेने का लाभ के बारे में। दोस्तों ये 60 ml में डब्बे में आता है और ये सेंचुर जो फार्मास्यूटिकल इसको प्रोडक्शन करती है, जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। दोस्तों इसके प्राइस के बारे में बात करें, ये 70 रुपया इसका जो कंपनी ने प्राइस रखा है। ये किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। अब बात करते हैं इसका लाभ के बारे में। जो पहला नंबर पर आता है दमा, दूसरा नंबर पर आता है ब्रोंकाइटिस, तीसरा नंबर पर आता है खांसी। ये जो तीनों बीमारियों पर इस मेडिसिन को आप ले सकते हैं। दोस्तों मेरी सलाह की इस मेडिसिन से लेने से पहले आप एक बार ज़रूर अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। इस जो 3 बीमारी के ऊपर मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, तो आपको सही जो नॉलेज रह सके। दोस्तों बात करते हैं दमा के बारे में। इसे जो अस्थमा भी कहा जाता है। जो अस्थमा या दमा फेफड़े की वायुमार्ग की एक इन्फ्लेमेटर बीमारी होती है। जो अस्थमा सांस लेने में मुश्किल बनता है और कुछ फिजिकल एक्टिविटी के मुश्किल या असंभव भी बन सकती है। भारतीय शहर में अब यह काफ़ी आम समस्या बन चुका है। दोस्तों इनहेलर इसमें यूज भी किया जाता है। जो ज़्यादा परेशान होने पर डॉक्टर लोग इनहेलर यूज करने के लिए सलाह देती है। दोस्तों बात करते हैं अभी। दोस्तों दूसरे नंबर पर आती है जो ब्रोंकाइटिस। दोस्तों ब्रोंकाइटिस जो उन पहले में दो स्थितियों में से एक है जिसके लिए लोग चिकित्सा लेते हैं। इसका जो मुंह और नाक और फेफड़े के बीच के हवा को मार्ग सूज जाती है। विशेष रूप से ब्रोंकाइटिस में जो ब्रोंकाइल ट्यूब होती है, जो हमारा गला में, उसमें जो लाइनिंग की सूजन हो जाती है। ब्रोंकाइटिस से पीड़ित जो लोग की फेफड़े में हवा और जो ऑक्सीजन लेने की क्षमता कम हो जाती है, तो उस समय डॉक्टर लोग इस जो कुफारेस्ट एलएस जो जूनियर सिरप प्रेस्क्राइब करते हैं। बच्चे में ये जो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। दोस्तों इसका जो अन्य कारण भी हो सकती है, मैं आपको थोड़ा इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। ये जो सूजन या वायरस, बैक्टीरिया धूम्रपान करने से या जो रासायनिक प्रदूषण या धूल में सांस लेने से कारण हो सकती है। जब इस जो प्रॉब्लम को आप फेस करें तो ज़रूर इसे आप ध्यान में रख सकते हैं। अगर आप इस जो मैंने बताया कि जो कई दैनंदिन जीवन में आपका पर प्रभाव पड़ता है, तो इसे दूर रहिए। इसमें आपको बहुत ही राहत मिल सकती है। दोस्तों बात करते हैं अभी खांसी के बारे में। दोस्तों इसे जो मेडिकल जो भाषा में जो टूसिस कहा जाता है। दोस्तों जो हमारा जो खांसी होती है, ये अचानक से असर करना शुरू कर देती है। दोस्तों इसका उद्देश्य है बाहर जो सूक्ष्मजीवी, रोगाणुओं, जलन, तरल पदार्थ और बलगम की हमारा जो नली और गले में से साफ करना होता है। यो फेफड़े से हवा के तेज़ी से नुस्खा जो निष्कासित करती है। दोस्तों ये थी खांसी के बारे में। और थोड़ा बताना चाहता हूँ, जो खांसी जो जानबूझकर या बिना इच्छा के हो सकती है। हालांकि खांसी एक गंभीर बीमारी का संकेत भी हो सकती है। दोस्तों इसका मतलब कि जो आपका खांसी के वही जो और कुछ कारण भी हो सकते हैं। दोस्तों खांसी के जो अधिकतर के मामले में दवा के लेने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। आमतौर पर खांसी प्रदूषण, जो रिफ्लेक्स डिजीज, दम घुटना, जो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, फेफड़े में ट्यूमर, दिल के दौरे पड़ना, जो पेस्ट, निचले ड्रॉप, धूम्रपान और कुछ दवाइयों से जैसे ऐसे जो इनहिबिट्स इन सब स्थितियों के कारण फैलता है। दोस्तों मेरी सलाह है कि आपका बच्चे का अगर सर्दी, जुकाम, खांसी कोई तरह की बीमारी हो, तो आप ज़रूर एक बार घरेलू उपाय इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि
तुलसी के पत्ते को जो पीस कर उसका रस निकल के जो मुँह के साथ आप बच्चे को सुबह पिला सकते हैं। इससे बच्चे को बहुत राहत मिल सकती है। दोस्तों, मैं इस जो कुफरेल एलएस जूनियर के जो डोज के बारे में बता रहा हूँ, आप सुबह और शाम खाने के बाद बच्चे को 3 से 5 ml दे सकते हैं 2 साल से ऊपर बच्चे को। इससे साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो जिम में चलाना, उल्टी होना, ऐसे जो साइड इफेक्ट देखने को मिलती है। दोस्तों, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड बेल आइकन को प्रेस करें। जय हिंद।